जब हम जल्दी खाना खाते हैं तो हमारी टंग को टाइम नहीं मिलता फ्लेवर समझने का। ब्रेन बोलती है ये क्या था, पनीर, ब्रेड, एयर, कुछ समझ नहीं आया। लेकिन जब आप स्लोली च्यू करते हो तो मैजिक शुरू होता है। देखो, हमारी टंग में 10,000 से ज़्यादा टेस्ट रिसेप्टर होते हैं। जितना ज़्यादा फूड मुंह में रुकता है उतना ज़्यादा रिसेप्टर एक्टिव होता है। रिजल्ट, फ्लेवर डबल। स्लो च्यूइंग से ब्रेन हैप्पी हार्मोन रिलीज करता है, इसलिए फूड नॉर्मल भी हो ना, टेस्ट 5 स्टार हो जाता है। डाइजेशन मुंह से स्टार्ट होता है, स्लेवा फूड को ब्रेक करती है, टेस्ट और भी ओपन होता है। स्लो ईटिंग से ब्रेन को लगता है कि तुम ज़्यादा खा चुके हो, इसलिए पेट भी हैप्पी, टेस्ट भी हैप्पी। मोमोज इतने पसंद होते हैं कि कुछ ही सेकंड में निकल लेते हैं, लेकिन अगर धीरे खाओ ना तो वो 50 रुपये के मोमोज भी 500 रुपये जैसे लगते हैं।